दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके मोबाइल में रिंगटोन लगाना चाहते तो कैसे लगाए। रिंगटोन लगाने का सही तरीका क्या है दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करता हूँ। रिंगटोन लगाने के लिए सबसे पहले आप लोग आपका मोबाइल का जो सेटिंग है वहाँ पे जाना पड़ेगा। मोबाइल का सेटिंग में जाने के बाद आप लोग ऊपर में सर्च करिए रिंगटोन। आप लोग रिंगटोन लिख के सर्च करिए। रिंगटोन लिख के सर्च करने के बाद आपके सामने रिंगटोन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप लोग क्लिक करना। यहाँ पे आप लोग क्लिक करने के बाद आप लोग बहुत सारे रिंगटोन दिखाई देगा आपके सामने। यहाँ पे आप लोग बैक आना। बैक आने के बाद आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को रिंगटोन का फिर से नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप लोग क्लिक मत करना। मैं जहाँ क्लिक करने के लिए बता रहा हूँ यहाँ पे क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करना करने के बाद आप लोग सामने रिंगटोन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप लोग क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने रिंगटोन का बहुत सारे साउंड दिखाई देगा। देखिए आपके सामने बहुत सारे साउंड दिखाई दे रहा है। आप लोग कौन से साउंड लगाना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। मैंने यहाँ से रिंगटोन का जो साउंड लगाना चाहता हूँ वो लगाना मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए उसके बाद ये साउंड आप लोग चेक करना चाहते हैं तो आप लोग ऊपर में रिंगटोन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप लोग क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोग जो साउंड लगाया है वो साउंड आप लोग चेक कर सकते हैं। यानी जब आप लोगों का मोबाइल में किसी ने कॉल किया है तो आपके सामने ये रिंगटोन का ऑप्शन बजेगा और आपको कोई चिंता करने का जरूरत नहीं आएगा। आप लोग मोबाइल फ़ोन के माध्यम से रिंगटोन लगा सकते हैं। वीडियो कैसे लगे मुझे कमेंट करके जरूर से जरूर बता देना और ये वीडियो आपका दोस्तों के साथ एक बार जरूर से जरूर शेयर कर देना। वीडियो इतना समय देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।